अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। दोस्तों, आज की वीडियो का मकसद है मुझे खांसी का मसला होता है। शायद मैंने पिछली वीडियोस में आपको बताया था खांसी का मसला होता है बहुत ज़्यादा। ये शायद डस्ट एलर्जी या केमिकल की वजह से हो सकता है। तो वो मैं एक्सरे भी करवा लिया, टीबी टेस्ट भी करवा लिया, सारे टेस्ट वगैरह, मेडिसिन भी खा के देख ली, सिरप भी खा के देख लिया, पर कोई रिजल्ट नहीं नज़र आ रहा। तो अब देसी टोटके की तरफ चलते हैं, देसी टोटका करके देखते हैं। मेरे एक सीनियर ने भी मुझे बताया था और मेरी खाला है, उन्होंने भी बताया कि ये एक टोटका आजमा के देखो, शायद इससे रुक जाए। वरना एक और भी बताया, 2 टोटके बताया उन्होंने। आज हम एक पहला ट्राई करके देखते हैं। आज मैं ड्यूटी पे आया हुआ था, वो एक अर्जेंट लाट थी, तो सैंपल चल रहा था, एक अर्जेंट लाट था। तो वो आज इसलिए फिर ओवर टाइम पर रुकना पड़ा। आज ओवर टाइम कर अभी मेरी 5 मिनट ड्यूटी ख़त्म हो जानी है। उसके बाद फिर हम वो टोटका आजमाएँगे, चेक करेंगे क्या उसका रिज़ल्ट निकलता है, उसका क्या फ़ायदा होता है, वो सारा मैं आपको दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा। अगर फ़ायदा हुआ तो आप भी ज़रूर आजमाइएगा। अभी रूम में चलता हूँ, फिर वो करके दिखाता हूँ। जी, हम रूम में आ गए हैं और ये अब अमरूद के ज़रिए खांसी का इलाज देसी टोटका तैयार करते हैं। देखते हैं इससे फ़ायदा होता है कि नहीं। मैं आपको तरीका बताता हूँ। ये अमरूद देख लें आप, इतना लेना है, ना ज़्यादा कच्चा हो और ना ही ज़्यादा पका हुआ हो। इसको हल्की आंच पे फुल, पंजाबी में कहते हैं भून लेना है। जैसे इसे फुल पका लेना, ब्लैक कर देनी है इसका छिलका। जी, हल्की आंच पे इसको पका लेना है, इसकी छिलका फुल ब्लैक कर देना है। ये बन रहा है, अब इसे फुल गर्म करके ना चला के फिर आगे देखते हैं। पुराने ज़माने की जो हमारी दादी नानी थी, वो तो उधर चूल्हा होता था लकड़ी वाला, तो वो जो कोयले एंड पे बचते थे उनमें वो रख देते थे। पर आजकल हम चूल्हा कहाँ से लें, तो इसलिए फिर हम हल्की आंच पे से ऐसे बना रहे हैं। मेन मकसद होता है इसके अंदर का पानी सुखाना, वो हम इस पे सुखा लेंगे। तो अगर किसी के पास चूल्हा है तो वो सबसे बेस्ट है, उसके ज़रिए वो ज़्यादा कहते हैं जो वो लकड़ी की जो वो आग होती है, या जो वो गाँव के लोग आग इस्तेमाल करते हैं, उसके आग में भी बड़ी फ़ायदा है, शिफा है इससे एक तरह की। जी, ये देखिए जला लिया, अब सारा जल गया ये। अब इसको खाने का आगे आगे करने का क्या तरीका मैं आपको बताता हूँ, आगे कैसे करना है। ये बनाने के बाद अब इसको सारा ये ऊपर से ऐसे उतारना है। अमरूद वैसे खाने से, अगर वैसे खा ले, सादा खा ले, तो गला ख़राब और ये करता है, खांसी लगाता है। पर इस तरह खाने से ये खांसी का इलाज है। छाती जमी हुई हो तो आजकल बच्चों की, वैसे सर्दियों का मौसम है, बच्चों की सबके होते हैं। अमरूद को थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, ये गर्म हो गया। और साफ कर लेते हैं। अच्छी तरह इसको उतार लेना, ब्लैक काला जो ये काला काला सा लगा हुआ है, जला हुआ जो है। ये आजकल बच्चों की लगी हुई है। अगर तो बच्चा है तो उसको थोड़ी मिकदार, मतलब एक अमरूद है, ये 3 टाइम आप गुजर जाएगा। और अगर बड़ा है तो वो एक ही टाइम पे खा ले। पर ये है, जब आपने खाना है तो फ्रेश बनाना है, मतलब फ्रेश। एक जो है वो 12-13 घंटे से ज़्यादा नहीं टाइम रखना। जब भी आपने बच्चे को खिलाना है या बड़े को खिलाना है, आपने फ्रेश बनाना है। कोशिश यही करनी है फ्रेश बनाना है।
और अगर बच्चा है तो फिर वो एक ऐसे करके 3 टाइम खिला देना। उसके बाद फिर अगले दिन अगर बच भी गया तो अगले दिन न्यू बनाना, यही नहीं दोबारा खिलाना। अब करते हैं आप आगे, मैं खाने का तरीका भी बता देता हूँ आपको। अगर बड़ा है तो उसके लिए तो वो तो आराम से खा लेगा ना ऐसे, और अगर बच्चा है तो इसको छोटे छोटे स्लाइस करके या वो चम्मच के साथ जैसे वो पीस के खिला दे एक तरह के, वैसे करना है। बड़ा है तो फिर ऐसे स्लाइस करके। मैंने ज़्यादा हार्ड ले लिया था, पर इतना भी हार्ड नहीं लेना। अब इसके ऊपर हल्की सी काली मिर्च और नमक लगाना है। और इसको खा लेना है। अब इसको ट्राई करते हैं। टेस्टी भी है। अब देखते हैं इसका फ़ायदा होता है कि नहीं। पर इसको खाने के बाद कुछ ठंडा पानी नहीं पीना और कुछ भी नहीं करना। ज़्यादा कोशिश करनी है खाने के बाद सो जाना है। ये तरीका है खांसी से, जो सीना वो कहते हैं जाम हो गया, ऐसे कुछ कहती हैं लड़की औरतें। उसके अलावा खांसी बहुत ज़्यादा लगती है, खुश्क खांसी होगी या गला तोड़ ऐसा कोई कहती हैं, वो जो खांसी होती है उसके लिए ये सबसे बेस्ट है। एक और तरीका भी है, वो भी मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। तो ये सबसे बेस्ट है। इंशाल्लाह आप ये ट्राई करें। कोई दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। देसी टोटके हमारे बुज़ुर्गों के बताए हुए हैं, और वह बुज़ुर्गों के बताए हुए टोटके बहुत कारआमद हमारे लिए मुफीद साबित होते हैं। तो आप भी ये ट्राई करना। अगर खांसी लगे आपके बच्चों को या आपको बड़ों को, जिसको भी खांसी लगे एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अगर फ़ायदा हो तो मेरे हक़ में दुआ कर देना। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।